हेलो गाइस, गुड मॉर्निंग। कैसे हो सभी? हम आ गए अपनी डेयरी फार्म में। ये हमारे जानवर सारे अपना अपना खा रहे हैं। सुबह का ये मॉर्निंग का टाइम है। ये हमारे जानवर हैं सारे, इस टाइम लगे हैं खाने। इनको घास डाल दिया अभी हमने। ये मिल्किंग वगैरह हो गई है और सबका सफाई सफाई चल रही है अभी। ये हमारा गोट फार्म है, दूसरी साइड आ गया हमने। अब इनका सफाई चलानी है और अभी इसको दाना वगैरह देना है। तो अगर किसी को गोट्स वगैरह की रिक्वायरमेंट हो, छोटा बच्चा, मेल फीमेल काफ, तो प्लीज़ कांटेक्ट करें जम्मू डागरा। गुड बाय, थैंक यू, बाय।